फाइटर जेट के इंजन मैन्युफैक्चर करने वाला 5वां देश बनेगा भारत। ये जानकारी पब्लिश की एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री ने अपनी वेबसाइट पर। आपको पता होगा कि प्राइम मिनिस्टर यूएस दौरे पर है और उसी दौरान ये डील फाइनल हुई है। अब से पहले वर्ल्ड के अंदर जितने भी फाइटर जेट है उनके अंदर या तो यूएसए, फ्रांस, इंग्लैंड या फिर रशियन मैन्युफैक्चर्ड जेट इंजन है। लेकिन अब इंडिया के अंदर अमेरिकन जनरल इलेक्ट्रिक और हिंदुस्तान एरोनॉटिकल्स मिलकर फाइटर जेट्स के इंजन बनाएंगे, जो कि इंडिया को बहुत ज़्यादा मदद करेगा, जो कि इम्पोर्टर से एक्सपोर्टर बनाएगा इंडिया को और इसी के साथ साथ देश के अंदर रोजगार भी देगा। ये आज का भारत है जो रशिया से हाथ मिलाकर सस्ता तेल खरीदता है और अमेरिका की आंखों में आंखें डालकर अमेरिका से फॉरेन इन्वेस्टमेंट लेकर आता है। बाकी जानकारी कैसी लगी हो कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बाकी धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।